हेलो फ्रेंड्स, आर्टिकल्स का चैप्टर शुरू करने से पहले हम उसमें जो प्रोनाउंसिएशन है उसे हम डील कर लें ताकि आर्टिकल्स का चैप्टर इजीली हो जाए। तो पिछले वीडियो में हमने द और दी में क्या फ़र्क है, वो द और दी वोवल से पहले कैसे यूज़ होते हैं और कॉन्सोनेंट से पहले यूज़ कैसे होते हैं, ये हमने लास्ट वीडियो में क्लियर किया था। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा तो लिंक पे जाके उसे ज़रूर देखिए। और इसमें हम डील करेंगे, डिस्कस करेंगे वोवल्स ए ई आई ओ यू के पहले एन कैसे लगेगा और वोवल्स कौन कौन से हैं। जैसे कि मैंने अभी बताया कि वोवल्स ए ई आई ओ यू हैं, तो इनकी जो साउंड है अ ई ओ ऊ यही यूज़ होंगे। इससे पहले कोई, इस साउंड से पहले जब कोई आर्टिकल यूज़ होगा तो वो वहाँ पे एन लगेगा। जैसे एन अम्ब्रेला, एन एप्पल, एन आई, एन इंडिगो, एन ऑरेंज। इस तरह उससे पहले वर्ड से पहले जहाँ पे फर्स्ट अल्फ़ाबेट वोवल है वो उससे पहले एन लगेगा। लेकिन इसमें थोड़ी सी एक्सेप्शंस हैं, थोड़ा सा कन्फ्यूजन भी है। अब हम यू है, जैसे एन अम्ब्रेला, अम्ब्रेला की साउंड अ से स्टार्ट होती है तो उससे पहले एन लगेगा। लेकिन अ यूनिवर्सिटी, ही गोज़ टू अ यूनिवर्सिटी, अब यूनिवर्सिटी में अ इसलिए लगेगा, उसकी साउंड यूनिवर्सिटी से य को ऊ की मात्रा यानी वाई यू से उसकी साउंड आती है, ना कि अम्ब्रेला की तरह अ आती है। अंडरस्टैंडिंग, देयर इज अ डीप अंडरस्टैंडिंग एंड देयर इज एन अंडरस्टैंडिंग बिटवीन कृष्ण एंड द लेडी। अ यूनियन, यूनियन में क्या हुआ, फिर य की आवाज़ आई है। इसी तरह एच वर्ड है, दिस इज अ हाउस, वो एच से स्टार्ट होता है, ह की आवाज़ आती है। बट ही इज एन ऑनेस्ट बॉय। अब ऑनेस्ट इसलिए आया कि एच साइलेंट है और ओ की आवाज़ है, ओ की आवाज़ है। दिस इज अ होम, बट ही इज एन ऑनेस्ट बॉय। ही इज अ हम्बल बॉय, उसमें हम्बल में एच की आवाज़ आई है। जहाँ पर एच साइलेंट है और अ ई की आवाज़ आती है वहाँ पे एन यूज़ होगा। जब हम एच यूज़ करेंगे तो जहाँ एच साइलेंट है वहाँ एन आएगा, अदरवाइज एच के साथ ए आएगा। आई थिंक द सेशन इज़ हेल्पफुल। और अब हम आर्टिकल्स में अ, एन और द या दी कहाँ यूज़ करेंगे वो हमने अपने नेक्स्ट वीडियो में डिस्कस करेंगे। सो कीप वॉचिंग Student Column for further lessons. Thank you.